मेरे प्यारे रंजीत जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। रंजीत जी फूलों से ज़्यादा खूबसूरत हो आप, कि रंजीत जी फूलों से ज़्यादा खूबसूरत हो आप, मोहब्बत से भरी मूरत हो आप। कौन कहता है कि जीने के लिए सांसें ज़रूरी है, कि कौन कहता है कि जीने के लिए सांसें ज़रूरी है, हमारे जीने के लिए ज़रूरी हो आप।